नमस्कार दोस्तों, आज हम आपको बता रहे हैं कैसे आप अपने गूगल डोमेन नेम में क्लाउडफ्लेयर के नेम सर्वर चेंज कर सकते हैं। यदि आपको करना है तो इस वीडियो को कंटिन्यू शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर देखें। तो चलिए दोस्तों, फिर शुरू करते हैं। जैसे कि यहाँ पर हमारा क्लाउडफ्लेयर है, यहाँ पर हमारा एक डोमेन नेम है bcomputerhindi.com। हम इसके नेम सर्वर गूगल डोमेन नेम के नेम सर्वर में ऐड करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर नेम सर्वर क्लाउडफ्लेयर की ही है, ठीक है। तो हमें गूगल डोमेन नेम को ओपन कर लेना है। तो यहाँ पर हम लिखेंगे गूगल डोमेन, एंड पहली वेबसाइट आ जाएगी, हम इस पर क्लिक करते हैं। तो ये डोमेन नेम GoDaddy से नहीं खरीदा है, गूगल डोमेन नेम से खरीदा है, तो इसलिए हम इसके अंदर लॉगिन हुए हैं गूगल डोमेन में। तो हमारा डोमेन नेम ये है bcomputerhindi.com। अब हम इसके नेम सर्वर चेंज करेंगे क्लाउडफ्लेयर से, है ना। तो यहाँ पर इसको हम ओपन होने देते हैं, एंड यहाँ DNS है, DNS पे आपको क्लिक कर देना है। DNS पे क्लिक करने के बाद इसके डिफ़ॉल्ट नेम सर्वर ये हैं, ठीक है। एंड ये नेम सर्वर GoDaddy के भी हैं, GoDaddy से भी चेंज हुआ है क्योंकि इसमें SSL वगैरह ऐड हुआ है, ठीक है। तो हम यहाँ एडिट पे क्लिक करते हैं, एडिट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर इनको रिमूव करते हैं। एंड क्लाउडफ्लेयर में जाते हैं, पहला डोमेन नेम सर को कॉपी करते हैं, फर्स्ट वाले को, पेस्ट कर देते हैं। एंड सेकंड वाले को कॉपी करते हैं एंड पेस्ट कर देते हैं, ठीक है। इतना करने के बाद यहाँ सेव, आपको सेव पे क्लिक कर देना है, ठीक है। ऊपर आ जाएगा सेव इन 48 आवर्स। दोस्तों यहाँ पर शेप तो हो चुके हैं, अब यहाँ पे एडिट हुए तो वेबसाइट आपकी 24 या 48 आवर्स तक लाइव नहीं होगी। हो सके तो हो भी सकता है कि ये वेबसाइट आपकी 2-4 घंटे में भी लाइव हो जाए, तो ये डिपेंड है, नेम सर्वर चेंज होंगे तो वेबसाइट पे इफेक्ट पड़ता है, ठीक है। एंड यहाँ पर आप नीचे आएंगे और यहाँ पर चेक नेम सर्वर पर क्लिक कर देंगे। तो देखिए, क्लाउडफ्लेयर इज नाउ चेकिंग द नेम सर्वर बिकॉज़, प्लीज़ वेट, ठीक है। तो आप वेट कीजिए, ये चेक कर रहा है। तो दोस्तों, इस तरह हम नेम सर्वर चेंज करते हैं गूगल डोमेन नेम के क्लाउडफ्लेयर से, है ना। तो आई होप आपकी वीडियो काफ़ी हेल्पफुल लगा, और दोस्तों इसी तरह के हेल्पफुल वीडियो के लिए हमारे चैनल पर बने रहिए। ओके फ्रेंड, थैंक्स एंड बाय बाय।